दोस्तों मोबाइल वाला बॉस में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज की वीडियो बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाली है। आज की इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताऊंगा यदि दोस्तों आपके एंड्रॉयड मोबाइल फ़ोन के स्पीकर से दोस्तों बिल्कुल भी आवाज़ नहीं आती है, आप दोस्तों बहुत परेशान हो चुके हैं। जब आप अपने मोबाइल फ़ोन से कोई भी MP3 सॉन्ग सुनते हैं तो स्पीकर से आपको साफ आवाज़ सुनाई नहीं देती है ना। तो दोस्तों आज इस वीडियो को ध्यान से देखना। आज मैं आपको दोस्तों कुछ ऐसी सेटिंग बताऊँगा, इन सेटिंग को करने के बाद दोस्तों आप अपने मोबाइल फ़ोन की जो साउंड की प्रॉब्लम है उसको बिल्कुल सोल्व कर पाएंगे। यदि दोस्तों आप भी परेशान हो चुके हैं अपने मोबाइल फ़ोन के स्पीकर की आवाज़ को लेकर तो दोस्तों आज की इस वीडियो को ध्यान से देखना। दोस्तों आज की वीडियो बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाली है। तो उससे पहले दोस्तों एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, वीडियो को एक प्यारा सा लाइक कर देना है, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है और दोस्तों एक प्यारा सा कमेंट भी जरूर कर देना है। तो चलिए दोस्तों वीडियो की शुरुआत करते हैं। अब दोस्तों मैं आपको बताऊंगा किस तरीके से आप अपने मोबाइल फ़ोन की साउंड की प्रॉब्लम को कैसे सोल्व करेंगे, लेकिन इस वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक जरूर देखना है, तभी दोस्तों आपकी प्रॉब्लम सोल्व होगी। तो आपको इस तरीके से दोस्तों आना है अपने मोबाइल फ़ोन के ऊपर की साइड, ठीक है। यहाँ पर दोस्तों आपको एक सेटिंग मिल जाएगी साउंड वाइब्रेशन, ठीक है। सभी मोबाइल फ़ोन के अंदर दोस्तों यहाँ पर आपको ऊपर की साइड से आना है। यहाँ पर आपको सेटिंग मिल जाती है साउंड वाइब्रेशन। यदि दोस्तों आपको यहाँ पर ये सेटिंग नहीं मिल रही है ना तो दोस्तों आपको यहाँ पर आना है, सेटिंग पर क्लिक करना है और दोस्तों यहाँ पर साउंड एंड वाइब्रेशन सेटिंग देखने को मिल जाएगी, ठीक है। अब दोस्तों आपको क्या काम करना है, इसी के अंदर उन सेटिंग को करना है। यहाँ पर एक सेटिंग है साउंड क्वालिटी एंड इफेक्ट, ठीक है, इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर एक ऑप्शन है इक्वलाइज़र, इस पर क्लिक करना है। अब दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हो, आप यहाँ पर जितनी भी आप आवाज़ को बढ़ाना चाहते हैं ना अपने हिसाब से आप यहाँ से इन सेटिंग को करके ना आप अपनी आवाज़ को जितनी भी आप तेज़ करना चाहते हैं इस तरीके से बढ़ा सकते हैं, ठीक है। यदि दोस्तों आपको कम करनी है तो आप यहाँ से कम कर सकते हैं, और लेकिन यदि आप ज़्यादा चाहते हैं आवाज़ जिससे आप जब भी MP3 सॉन्ग सुने आवाज़ बिल्कुल आपको बिल्कुल साफ सुनाई देना, तो इस तरीके से आपको यहाँ पर आना है और इनको यहाँ से सेटिंग कर लेनी है, ठीक है। अब दोस्तों आपको यहाँ पर एक ऑप्शन है अडैप्ट साउंड, इस पर क्लिक करना है। यदि दोस्तों आप जब कॉल पर बात करते हैं उस टाइम आपको आवाज़ बहुत कम सुनाई देती है स्पीकर से, तो आपको इस सेटिंग को ऑन करना है। अब इस सेटिंग को यहाँ से आपको ओवर 60 ईयर ओल्ड पर कर देना है। अब इससे दोस्तों क्या होगा ना, आपके मोबाइल फ़ोन की इस सेटिंग की वजह से आप जब भी कॉल पर बात करेंगे तो आपका जो मोबाइल फ़ोन की सेटिंग रहती है, आपका मोबाइल फ़ोन का जो सेटअप रहता है वो सोचेगा कि जो ये बंदा है ना जिसके पास ये मोबाइल फ़ोन है इसकी जो एज है वो 60 ईयर ओल्ड है, जिसको कम सुनाई देता है। और दोस्तों वो क्या काम करेगा, आवाज़ बढ़ाकर देगा, जिससे आप कॉल पर बात भी सही तरीके से कर पाएंगे, ठीक है। तो इस तरीके से आप इन सेटिंग का करके अपने साउंड की प्रॉब्लम को सोल्व कर सकते हैं। दोस्तों आज की वीडियो से आपको कुछ भी नया सीखने को मिला है तो वीडियो को एक प्यारा सा लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना और दोस्तों एक प्यारा सा कमेंट भी जरूर करना। तो चलिए दोस्तों आपका दिन शुभ हो।